के नाम है, लेकिन छठा टाइटल अभी भी क्वेश्चन मार्क है। क्या आरा या फिर फारबिसगंज, इसी के लिए तो लड़ाई है मैदान पे। बिल्कुल बिल्कुल मुन्ना, और सबसे खास बात जिस तरह से लोगों ने प्यार दिया है और लगभग 5 साल के इंतजार के बाद फिर से एक बार फाइनल में पहुंच चुके हैं एमएसएससी फारबिसगंज। एक तरफ अतुल 11 आरा, एक ऐसी टीम जिन्हें लोग अंडरडॉग मान रहे थे, लेकिन आज करके दिखाया फाइनल में। 2 टीम आमने सामने, अतुल 11 आरा बनाम एमएसएससी फारबिसगंज, तैयार दोनों टीम। बहुत बहुत धन्यवाद प्रकाश बजाज, जिनके